क्या दिखा रहे हो? आईपीएस पैनल में लिया है होली ऑफर पे। कितने रुपए की 50 इंची लिया है? सिर्फ और सिर्फ 9,999 रुपए में। क्या डब्बा बात है। पैक ब्रांड न्यू। बात करें देखो सारे ब्रांड की मिल जाएंगे अपने पास। सैमसंग, एलजी, कोटक, सैमसंग, वन प्लस, मोटरोला, रियलमी, एमआई। स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी करा देंगे। 50 इंची की डील कर दिया सिर्फ और सिर्फ 9,999 रुपए में। एमआई का ब्रांडेड ओरिजिनल टीवी मिलेगा आपको 100% ओरिजिनल। स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी भी करवा देंगे। आना वही है भजनपुरा, पिलर नंबर 70 के जस्ट सामने विक्टोरिया स्कूल के बेसमेंट में।